न्यूयॉर्क की तमीरात की तारीख एक दिलचस्प सफ़र पर मुश्तमिल है जो शहर की सकाफती और समाजी तरक्की को ज़ाहिर करती है। ये शहर मुख्तलिफ अदवार में तामीराती जिद्दत का मरकज़ रहा है। इब्तदाई दूर 17वीं सदी न्यूयॉर्क की बुनियाद 1624 में चोहे ने रखी, जिसे न्यू एम्स्टर्डम कहा जाता था। इस वक्त की तमीरात में बिच गोथक तर्ज के छोटे ईंटों के मकानात और गिरजाघर शामिल थे। 19वीं सदी में सनती इनकलाब के असरात नून तामीराती रुझानात को बदला। फेडरल स्टाइल और यूनानी तज़्म तामीर ने मकबूलियत हासिल की। 1830 की दहाई में न्यूयॉर्क